Morning friends, today we are going to start with a new problem, problem number 6. Look at your question sheet, what they have given under problem number 6. Sports clubs gives the following receipts and payment account for the year ended 31st March 1998. They have given receipts and payment account, they have given opening balance, opening cash and bank balance, two subscription, two donations, two interest on investments, two sundry receipt, by salaries, by rent, by electricity, by sports goods, by library books, by newspaper and periodicals, by miscellaneous expenses and by closing cash and bank balance. Now below that what they have given? First, they have given liabilities, outstanding expenses, you have salaries, newspaper and periodicals, rent and taxes. Then you have electricity charges. After that, library books. Above library books, you just put down their assets. Fine, it is an asset. Library books, sports goods, they have given opening balance and closing balance, only a dash. So instead of dash, there should be a question mark for library books, sports goods and furniture and fixtures. For all the three items, there should be a question mark. Then subscription, receivable, opening and closing they have given. Then they have given investment, government securities, accrued interest they have given. Investment, government securities mein opening value they have given, closing they have not given, closing pe bhi question mark. Accrued interest, and then they have given provide depreciation on furniture 10%, sport goods 20%, library books 10%. Now what they have given, you are required to prepare club opening balance sheet as on 1st April 97, income and expenditure account for the year ended 31st March 98 and the balance sheet as on 31st March 98. So, yahan pe aapko kya correction karna hai? लाइब्रेरी बुक्स के ऊपर आपको लिखना है एसेट्स, और जहाँ पे डैश मार्क करके दिया है उसको यहाँ पे आपको इस तरीके से करना है एसेट्स, एंड देन वो तीनों चारों जो डैश है उसकी जगह आपको क्या करना है, क्वेश्चन मार्क आपको करना है, इस तरीके से यू हैव टू डू इट. फाइन, नाउ विल स्टार्ट विद दिस. फर्स्ट ऑफ ऑल विल जस्ट गो विद द ओपनिंग एंड क्लोजिंग बैलेंस शीट इन्फॉर्मेशन. ओपनिंग एंड क्लोजिंग बैलेंस शीट में जो जो इन्फॉर्मेशन उन्होंने दिए सभी इन्फॉर्मेशन को विल पुट डाउन. फर्स्ट दे हैव गिवन आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस सैलरीज. दे हैव गिवन आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस सैलरी. आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस इज अ लाइबिलिटी, इज अ लाइबिलिटी दैट यू हैव पुट ओवर हियर. आउटस्टैंडिंग expenses, what are the outstanding expenses they have given? Salaries, newspaper and periodicals, salaries, newspaper and periodicals, उसी तरह रेंट एंड टैक्सेस एंड अल्टीमेटली इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस. दीज आर ऑल आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस दे हैव गिवन. सैलरीज हाउ मच दे हैव गिवन? ओपनिंग आउटस्टैंडिंग 1000, देन देर इज 400, देन देर इज 600, and then 800. So total outstanding expenses 1000 2000 2800. In the similar manner, there is an outstanding expense for current year also. Outstanding expenses they have given salaries, newspaper and periodicals, then rent and taxes,
rent and taxes, then electricity charges. What is the current year outstanding? 2000. Then 500, 600, or 2500, 600, and 1000. 2500, 3100, this is 4100. These are the details they have given for outstanding expenses of last year and current year. Fine. Now, related with this, these are the outstanding expenses of the previous year. It will be paid first, whatever amount they have given on the payment side. On that payment side, whatever amount they have given, from that we will assume that it has been paid for this particular year first, that is previous year. Whatever balance remain, that will be for current year, and in that balance this current year outstanding amount will be added. So first we will solve the related details under income and expenditure. Now, what is the first item they have given? They have given salaries. Two salaries, how much they have given on the payment side? If you refer payment side, they have given salaries at 15,000. Under this 15,000, this payment side 15,000 rupees diya hua hai. We will assume that 15,000 mein se pehle pichle saal ka pay kiya. Less outstanding for 96-97 का पहले पे करेंगे कितना 1000 यानी 14,000 रुपीस आपके जो पेमेंट साइड दिए हुए दैट इज फॉर करंट ईयर इन दैट 14,000 यू आर गोइंग टू ऐड करंट ईयर आउटस्टैंडिंग इज 2000 प्लस आउटस्टैंडिंग फॉर 97-98 प्लस 2000 नेट अमाउंट विल बी 16,000. So this we are going to repeat for all the expenses which they have given. For all the expenses we are going to refer this. Second one, what they have given? Newspaper and periodicals. Newspaper and periodicals. How much they have given under payment? पेमेंट में न्यूज पेपर एंड पीरियोडिकल कितने दिए हुए 1080 अंडर 1080 फर्स्ट वी आर गोइंग टू पे फॉर प्रीवियस ईयर लेस आउटस्टैंडिंग 96-97 ये रिमूव कर देंगे क्योंकि ये लास्ट ईयर के हैं और करंट ईयर के आप उसको ऐड करेंगे 97-98 करंट ईयर का न्यूज पेपर एंड पीरियोडिकल कितना है 500 ये कितना हो गया आपको 1180 दिस इज 1180 नेक्स्ट अमाउंट हैज बीन गिवन फॉर रेंट एंड टैक्सेस टू रेंट एंड टैक्सेस व्हाट इज एन अमाउंट दे हैव गिवन ऑन द पेमेंट साइड रेंट एंड टैक्सेस दे हैव गिवन 5400 अंडर दिस फर्स्ट वी आर गोइंग टू लेस प्रीवियस ईयर पिछले साल का कितना था 600 रुपए होगा और करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग कितना है 97-98 करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग रेंट एंड टैक्सेस इज प्लस 600 तो नेट इफेक्ट इज 5400 फाइन तो दीज आर द थिंग्स फोर्थ वन इज इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस टू इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस What is an amount they have paid for electricity charges in the pay, on the payment side 600 600 रुपए पे किए हैं पिछले साल का भी पूरा पे नहीं किया यहाँ पे करेंगे लेस आउटस्टैंडिंग 96-97 पिछले साल के आउटस्टैंडिंग कितने थे 800 तो आपने 600 रुपए पे किए यानी पिछले साल के
आपके 200 रुपए अभी भी बाकी है। और करंट ईयर का कितना आउटस्टैंडिंग है? करंट ईयर का है ₹1000। 600 रुपये आपका पिछले साल का इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस पे करना था, ₹800, आपने 600 ही पे किया है, पिछले साल के अभी भी 200 बाकी है और करंट ईयर के 1000, तो यहाँ पे टोटल बराबर ₹1200 आनी चाहिए। यहाँ पे कितना आ रहा है देखिए, ₹800 - 800 will be -200 - 200 plus 1000 will be -800. Now see, electricity charges, पिछले साल के सॉरी करंट ईयर में यू हैव पेड ₹600 एंड पिछले साल के आउटस्टैंडिंग थे ₹800 बराबर, तो आपने ₹600 पे किया, यानी अभी भी पिछले साल के ₹200 बकाया। तो ये जो ₹1000 जो आप क्लोजिंग बैलेंस शीट के अंदर इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस के बता रहे हो, उसमें से ₹200 जो है वो प्रीवियस ईयर के, बिकॉज पिछले साल के ₹800 थे, ₹800 में से यू हैव पेड ओनली ₹600 आपके पेमेंट साइड दिख रहा है, आपने ₹600 पे किया है, पिछले साल के अभी भी कितना पे करना बाकी है ₹200 और क्लोजिंग बैलेंस शीट में यू आर शोइंग एज 1000 आउटस्टैंडिंग, तो ये 1000 आउटस्टैंडिंग में पिछले साल के ₹200 है, यानी करंट ईयर के कितने है ₹800, तो वो ₹800 बराबर इधर आया। तो ₹600 आपने पे किया, पिछले साल के आपको ₹800 पे करने थे, ₹800 में से आपने 600 ही पे किए, तो पिछले साल के 200 बकाया है। आप क्लोजिंग बैलेंस शीट में ₹1000 पेएबल बता रहे हो, तो इसमें से ₹1000 में से पिछले साल के 200 है, तो करंट ईयर के इज 800 जो यहाँ पे आ रहा है। तो ऐसा ये ओनली फॉर द अंडरस्टैंडिंग पर्पस, और ऐसा नहीं भी किया तो ओवरऑल आपका कैलकुलेशन 800 ही आ रहा है। 600 यू हैव पेड, आउट ऑफ दैट प्रीवियस ईयर आउटस्टैंडिंग 800 माइनस प्लस करंट ईयर 1000 एडेड, नेट अमाउंट इज ₹800। तो दिस इज 800 फाइन। उसके अलावा ये चारों भी आपके आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस के वी हैव टेकन द एडजस्टमेंट। नाउ कम टू अगेन your previous assets and liabilities of previous year and current year, what they have given. Now they have given library books 10,000. Library books is an asset. Previous year आपके पास library books का balance कितना था? Library books आपको दिया हुआ है 10,000. उसके बाद वो दे रहा है आपको sports goods previous year में 8,000. Sports goods 8,000, उसके बाद वो आपको दे रहा है फर्नीचर एंड फिक्चर 10,000, फर्नीचर एंड फिक्चर 10,000, ये तीन एसेट्स आपके पिछले साल में थे और करंट ईयर में उन्होंने दिया है आपको क्वेश्चन मार्क, तो करंट ईयर में आपको कैलकुलेट करना है। अब एडिशनल इंफॉर्मेशन उन्होंने क्या दिया आपको देखिए कि आपके पास वहां उन्होंने दिया है प्रोवाइड डेप्रिसिएशन ऑन फर्नीचर एंड फिक्चर एट व्हाट दे हैव गिवन, फर्नीचर एंड फिक्चर पे डेप्रिसिएशन कितना कैलकुलेट करना है, तो वो बोल रहा है फर्नीचर एंड फिक्चर पे डेप्रिसिएशन यू हैव टू कैलकुलेट एट द रेट ऑफ 10%, यू हैव टू कैलकुलेट अ डेप्रिसिएशन एट द रेट ऑफ 10%, फाइन। स्पोर्ट्स गुड्स पे 20%, लाइब्रेरी बुक्स पे 10%, तो दिस इज अकॉर्डिंगली दे हैव गिवन अ डेप्रिसिएशन रेट। नाउ फर्स्ट वी विल सी दैट वेदर एनी एसेट हैज बीन परचेज्ड ड्यूरिंग द करंट ईयर। नाउ फर्नीचर फर्स्ट इज अ लाइब्रेरी बुक्स, फर्स्ट इज अ लाइब्रेरी बुक, पिछले साल के आपके पास कितना था लाइब्रेरी बुक्स, लास्ट ईयर के ₹10,000 आपके पास थे, प्लस करंट ईयर में यू हैव परचेज एनी लाइब्रेरी बुक्स,
जस्ट लुक एट द पेमेंट साइड, आपने पेमेंट साइड में कुछ लाइब्रेरी बुक्स परचेज किए हैं क्या? पेमेंट साइड में लाइब्रेरी बुक्स यू हैव परचेज फॉर 10,000, 10,000 रुपीज के और लाइब्रेरी बुक्स आपने परचेज किए। पुराने लाइब्रेरी बुक्स आपके पास 10,000 रुपीज के ऑलरेडी थे, 10,000 के और परचेज किए, टोटल हो गया 20,000। और कुछ लाइब्रेरी बुक्स सेल किया क्या आपने? देखिए आप रिसिप्शन पेमेंट में रिसिप्ट साइड कुछ सेल दिख रहा है क्या? देयर इज नो सेल ऑफ लाइब्रेरी बुक्स। फाइन, तो हियर टोटल लाइब्रेरी बुक्स यू हैव 20,000 और डेप्रिसिएशन का रेट बोल रहा है वो 10%, लेस डेप्रिसिएशन एट 10%, दिस विल बी 2,000 एंड हियर इट विल बी 18,000। डेप्रिसिएशन का सेकेंड इफेक्ट आपके इनकम एंड एक्सपेंडिचर में, टू डेप्रिसिएशन लाइब्रेरी बुक्स। इनर कॉलम में लिख रहा हूं क्योंकि और दूसरे एसेट्स पे भी डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करना है। फाइन, ये हो गया आपका लाइब्रेरी बुक्स पे डेप्रिसिएशन। देन देयर इज अ स्पोर्ट्स गुड्स, स्पोर्ट्स गुड्स ऑलरेडी आपके पास 8,000 के थे, प्लस करंट ईयर में आपने कोई परचेस किया है क्या स्पोर्ट्स गुड्स? देखिए पेमेंट साइड स्पोर्ट्स गुड्स दिख रहा है क्या? हाँ दिख रहा है, 8,000 रुपीज के लिए आप परचेज है स्पोर्ट्स गुड, टोटल हो गया ये 16,000 बराबर। और डेप्रिसिएशन का रेट क्या है? डेप्रिसिएशन एट अ रेट ऑफ स्पोर्ट्स गुड्स पर डेप्रिसिएशन रेट बोल रहा है वो 20%। Am I right? Sports good opening 8,000. They have purchased a sports goods of 2,000 rupees. Sorry, it's not 8,000. They have purchased a sports goods of only 2,000. Current year के आपके payment side sports goods purchase दिख रहा है सिर्फ 2,000. तो ये हो गया आपका total 10,000. आपके पास ऑलरेडी स्पोर्ट्स गुड्स का 8,000 का, करंट ईयर में आपने स्पोर्ट्स गुड्स परचेस किया है, पेमेंट साइड दिख रहा है 2,000, टोटल हो गया 10,000 और डेप्रिसिएशन का रेट हो रहा है 20% यानी 2,000, यहाँ पे आ गया 8,000 2,000, सेकेंड इफेक्ट ओवर हियर स्पोर्ट्स गुड्स ये भी 2,000। फाइन, थर्ड इज व्हाट? थर्ड इज फर्नीचर एंड फिक्स्चर। फर्नीचर एंड फिक्स्चर, आपके पास फर्नीचर एंड फिक्स्चर पुराना कितना था? 10,000। हैव यू परचेज और सोल्ड ड्यूरिंग करंट ईयर? आपने परचेज किया होगा तो पेमेंट में दिखेगा और सेल किया होगा तो रिसिप्ट में दिखेगा। इज देयर एनी परचेज ऑफ फर्नीचर ड्यूरिंग द करंट ईयर? लुक एट द पेमेंट साइड, यू हैव सैलरी, रेंट, इलेक्ट्रिसिटी, स्पोर्ट्स गुड्स, लाइब्रेरी बुक्स, न्यूज़पेपर, मिसलेनियस एक्सपेंसेस। डेबिट साइड यू डोंट हैव एनी सेल, तो देयर इज नो परचेज नो सेल। इस पर डेप्रिसिएशन कितना आएगा? क्या रेट दिया हुआ है? लेस डेप्रिसिएशन एट द रेट ऑफ, व्हाट इज द रेट ऑफ डेप्रिसिएशन ऑन फर्नीचर? दे हैव गिवन 10%। Now this will be 9,000. So this is what you have. Fine. Next information they have given. So ye jo question marks diye hue the, we have already solved. Second effect of furniture and fixture depreciation. Furniture and fixture. What is the depreciation you have calculated? 1,000. So total depreciation is 5,000 rupees is a total depreciation we have calculated. Fine. This is a total depreciation. Now next is what they have given under additional information. So we have taken up to furniture and fixture, question marks we have solved.
नेक्स्ट इज इन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट सिक्योरिटीज. तो ओपनिंग इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट आर द एसेट्स, इन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हाउ मच 50,000. करंट ईयर में भी आपका इन्वेस्टमेंट आएगा और अगर सेल कर दिया होगा तो नहीं आएगा. तो ओपनिंग इन्वेस्टमेंट कितना है 50,000 का. नाउ इज देयर एनी परचेज और सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट ड्यूरिंग द करंट ईयर विल रिफर. इफ देयर इज एनी परचेज इट विल बी सीन ऑन पेमेंट साइड, इफ देयर इज अ सेल इट विल बी सीन ऑन रिसीप साइड. इज देयर एनी एडिशनल इन्वेस्टमेंट परचेज, लुक एट द पेमेंट साइड. यू हैव सैलरी, रेंट, इलेक्ट्रिसिटी, स्पोर्ट गुड, लाइब्रेरी बुक्स, न्यूज पेपर, मिसलेनियस एक्सपेंस, क्लोजिंग कैश. तो देर इज नो न्यू परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट. इज देर एनी सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट, सी ऑन द रिसीप साइड. ओपनिंग कैश इन बैंक, सब्सक्रिप्शन, डोनेशन, इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट, संडे रिसीव. तो देर इज नो सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट ऑल्सो. दिस इन्वेस्टमेंट विल बी एज इट इज अंडर क्लोजिंग बैलेंस शीट, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज. हाउ मच 50,000. दिस ऑल्सो वी हैव टेकन. Now, what is the next information they are covering? Accrued interest. Interest accrued, that is interest receivable on investment. So, पिछले साल कितना receivable था? Sorry, investment के पहले you have subscription receivable. Subscription receivable is an income. So, पिछले साल आपको income कितनी receivable थी? 5,000 और current year में 12,000. So, this is an income receivable. So, it is an asset. Subscription receivable. What is an amount of last year? Subscription receivable 5,000. Or current year mein subscription receivable is. What is an amount receivable during the current year? 12,000. Now. Related adjustment in income and expenditure account. It is an income by subscription. Current year में आपको subscription receipt side कितना आया है देखिए. Subscription है 34,800 में से पिछले साल का पहले आपको receive हुआ होगा. Less. Outstanding of 96,97. पिछले साल के 34,800 में कितने included है? 5,000. We'll subtract that 5,000. और current year के आने बाकी कितने है? Current year के आपको आने बाकी है 12,000. पिछले साल 34,800 में 5,000 last year के रहेंगे. That's the reason we have subtracted. और current year के आने बाकी है आपके 12,000. तो ये कितने हो जाएंगे 41,800. जस्ट क्रॉस चेक 41,800. उसी तरह आपका accrued interest, accrued interest is also income receivable, interest receivable और interest accrued. कितना आ रहा बाकी का? पिछले साल भी 600 और करंट ईयर में भी 600. इंटरेस्ट accrued 600. नाउ रिसीप साइड कितना इंटरेस्ट रिसीव हुआ है देखिए. इंटरेस्ट रिसीव, व्हाट इज एन अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट रिसीव ऑन द रिसीप साइड. यू हैव इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट 1200. नाउ विल अज्यूम दैट आउट ऑफ दिस 1200 पिछले साल के 600 रुपए है तो वो माइनस कर देंगे बिकॉज इनकम एंड एक्सपेंडिचर इज वर्किंग ऑन एक्रुअल प्रिंसिपल. और करंट ईयर के जो आने बाकी है उसको ऐड कर देंगे. सेम अमाउंट है 600. टोटल अमाउंट कितना हो गया 1200. सो वी हैव फिनिश्ड विथ एडिशनल इंफॉर्मेशन. ऑल द एडिशनल इंफॉर्मेशन वी हैव फिनिश्ड एंड डबल इफेक्ट वी हैव टेकन. वंस मोर वी वांट टू रिफर ऑल द एडिशनल इंफॉर्मेशन आइटम सो दैट एक बार देख लेते हैं कि कोई आइटम स्किप तो नहीं हुआ है. आपने आउटस्टैंडिंग सैलरीज ले ली, न्यूज़पेपर, पीरियोडिकल्स, रेंट एंड टैक्सेस आपने ले लिया, इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस आपने ले लिए, उसके बाद लाइब्रेरी बुक्स आपने ले लिया और उसका डेप्रिसिएशन का भी एडजस्टमेंट यू हैव डन.
furniture and fixtures, sports goods we have taken, subscription receivable we have taken, adjustment and dual effect. Investment government securities में कोई changes नहीं है. Accrued interest we have taken. Provide depreciation we have already done that depreciation. बराबर. तो we have finished all the items. Now come at receipts and payment. Receipts and payment में first item is opening cash and bank balance. तो opening cash and bank balance will go to the opening balance sheet. Cash and bank. ओपनिंग कैश एंड बैंक कितना है 5200. उसके बाद वो बोल रहा है आपको सब्सक्रिप्शन वी हैव ऑलरेडी टेकन डोनेशन 10,000. अब ये डोनेशन 10,000 रुपए जो दिया हुआ है इसको इसका दो इफेक्ट उसको टू वेज में आप ले सकते हो. डोनेशन के बारे में जनरली आपको इंफॉर्मेशन देनी चाहिए कि वो कैपिटलाइज होना चाहिए या इट शुड बी शोन ऑन द इनकम साइड whether it is donation has been given for the purpose of revenue expenditure. अगर ऐसा दिया कि वो regular expenditure के लिए आपको किसी ने donation दिया है तो वो donation will come on the income side. और या फिर that donation is as a corpus fund. Corpus fund के लिए अगर आपको वो donation दिया है तो it will be added to the opening capital fund of the current year. तो यहाँ पे डोनेशन के बारे में उन्होंने कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी. एक इन्फॉर्मेशन क्या हो सकता है कि दैट इन्फॉर्मेशन इज फॉर डोनेशन इज हैज बीन गिवन फॉर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर तो उसको कहा लेंगे आप इनकम साइड. और अगर उन्होंने डोनेशन स्पेसिफिक पर्पस के लिए दिया है या कॉर्पस फंड के लिए दिया हुआ है तो वो डोनेशन जो है या तो आपका लाइबिलिटी में सेपरेटली आई वांट टू राइट डाउन जैसे कि प्रीवियस एक प्रीवियस प्रॉब्लम नंबर 5 में दे हैव गिवन दैट डोनेशन फॉर अ पर्टिकुलर टूर्नामेंट फ्यूचर टूर्नामेंट तो वी हैव टेकन दैट फॉर ऑन द लाइब्रेरी साइड. बराबर. तो यहाँ पे वो फ्यूचर के लिए नहीं है ना ही उन्होंने कोई इन्फॉर्मेशन दी है कि वो करंट ईयर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के लिए तो कुछ भी दिया हुआ नहीं है. तो इसका ट्रीटमेंट आपने यहाँ पे लिया एज एन इनकम तो भी चलेगा. और एक नोट में आपको लिखना है कि डोनेशन हैज बीन ट्रीटेड एज अ रेवेन्यू रिसीव्ड और यहाँ पे ले लेना. या फिर अगर वो कॉर्पस फंड के लिए आप ओपनिंग कैपिटल फंड में ऐड कर रहे हो तो वो भी चलेगा. तो दोनों वे से इट इज राइट. जस्ट राइट डाउन अ नोट बिलो योर प्रॉब्लम दैट डोनेशन हैज बीन ट्रीटेड एज अ कॉर्पस फंड. और अदरवाइज आप अगर उसको इनकम एंड एक्सपेंडिचर में ले रहे हो तो वहां पे लिखना है आपको डोनेशन हैज बीन ट्रीटेड एज अ रेवेन्यू रिसीव. तो यहाँ पे कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा. दोनों वे से आप सॉल्व करते हो इट इज करेक्ट. तो यहाँ पे मैं अभी डोनेशन के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है तो मैं उसे कॉर्पस फंड ट्रीट कर रहा हूँ और यहाँ पे ऐड करूंगा जो भी ओपनिंग कैपिटल फंड आएगा. ओपनिंग कैपिटल फंड इसमें मैं क्या कर रहा हूँ डोनेशन को ऐड कर दे रहा हूँ. कितना डोनेशन है प्लस 10,000. बराबर. उसके बाद इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट वी हैव टेकन एंड संडी रिसीप्ट. संडी रिसीप्ट इज अ मिसलेनियस रिसीप्ट बाय संडी रिसीप्ट. कितना है संडी रिसीप्ट 300 rupees. नाउ कम टू पेमेंट साइड. पेमेंट साइड यू हैव सैलरीज वेदर आई हैव टेकन सैलरीज यस. देन देयर इज रेंट एंड टैक्सेस आई हैव टेकन. Electricity charges I have taken. Then there is sports goods. आपने purchase किया था sports goods जो आपने purchase किया यहाँ लिया आपने. Library books को you have purchased you have taken. Newspaper and periodicals we have taken newspaper and periodical. Then there is a miscellaneous expenses. It is an revenue expenditure. Miscellaneous expenses. कितना है मिसलेनियस एक्सपेंसेस 5,400. देन यू हैव क्लोजिंग कैश एंड बैंक. कैश एंड बैंक हाउ मच यू हैव क्लोजिंग कैश एंड बैंक 12,020. तो ये है आपका क्लोजिंग बैलेंस शीट और ओपनिंग बैलेंस शीट का इंफॉर्मेशन. नाउ वी जस्ट कैलकुलेट अ ओपनिंग कैपिटल फंड. ओपनिंग कैपिटल फंड टोटल है आपका 888,000.
888-000 opening capital fund. Opening capital fund balancing figure. What is the amount? 88,800 minus 2,800. So it works out to 86,000. ये 86,000 में यहाँ पे लिख रहा हूँ ओपनिंग कैपिटल फंड. फाइन, इन दिस विल ऐड द सरप्लस और अ डेफिसिट. नाउ व्हाट इज द टोटल ऑफ क्रेडिट साइड इनकम एंड एक्सपेंडिचर. नाउ क्रेडिट का टोटल है आपका 43,300. डेबिट का टोटल क्या है देखिए, डेबिट का टोटल है आपका 33,780 आपका डेबिट का टोटल है. तो आपका नेट सरप्लस कितना आ रहा है, नेट सरप्लस इज 9520. योर नेट सरप्लस इज 9520. दैट विल राइट डाउन ओवर हियर. टू सरप्लस balancing figure 9520 and what is the total 43,300. नाइन फाइव टू जीरो इज योर सरप्लस. यहां पर लिखेंगे सरप्लस 9520 एंड वॉट इज द टोटल यू हैव. देखिए अगर आप डोनेशन को यहाँ पे लोगे तो यह सरप्लस विल बी 19,520 वैसे भी यहीं पे ऐड होने वाला है. तो आप डोनेशन को यहाँ लो या फिर यहाँ लो इनकम साइड, इट डजंट मेक एनी डिफरेंस. 86,000 प्लस 10,000 प्लस 9520 इज 105520. 105520 इज योर ओपनिंग कैपिटल फंड. Let's see whether balance sheet is getting tallied. This is 109,620. Or asset side, dekhiye 18,000 plus 8,000 plus 9,000 plus 50,000 plus 12,000 plus 600 plus 12,020. Yes, it is getting tallied. 109,620. So this is problem number 6. Fine. So you have a surplus of 9520. अगर donation को यहाँ लेंगे तो it will be 19,520 and ultimately surplus will be transferred over there. तो donation को आप यहाँ भी ले सकते हो, यहाँ भी ले सकते हो. तो this is what you have. Problem number 6. Problem number 6. Just go through it. Fine. So that's it you have. If you have any doubt in this problem, please ask me. Now one problem I am giving you for homework, problem number 8. Problem number 8 is for homework. Please solve this. And if you have any doubt under problem number 8, you can ask me. But this is a homework problem. You have to solve problem number 8. So bye everyone.